कुछ ही देर में आप लोग को फरक्का डैम दिखाएंगे। खूबसूरत सा बीच रेलवे क्रॉसिंग के साथ। देखो यार तेल के टैंके जा रहे हैं। এইদিকে তাকাবা দেখুন একদিকে গঙ্গাপুর সূর্য একদম পুরো পাশা। ये देखो रेल इंजन जा रहे हैं साथ में। क्या मजे यार, इसी के लिए तो आया मैं। वाह क्या जगह है यार। आ गए फरक्का। NH34 पे है ये बरहमपुर फरक्का डैम। डैम नहीं एक्चुअली एक टोल प्लाजा, इसके बाद डैम पाएगा। वो एक बंदा जा रहा है अपना एक entered on फरक्का डैम। ये यही डैम पे इधर गेट गिनो गेट। ओ भाई ये देखो तीस्ता नदी के ऊपर से ये डैम। कितना बड़ा है यार डैम। एक तो थोड़ा ऑफ राइडिंग है रोड, बट मजा है। सही है, ये सही है। यार कितना बड़ा है यार। ट्वेंटी टू, 23, 24। देखो पानी का आवाज आ रहा है। ट्वेंटी 24 गेट्स तक ही पहुंचे अभी तक। यार इसमें कितने गेट है? इसमें कितने गेट है? कितने गेट है इसमें? पता नहीं यार, मेरे को
ये इसमें तो 2 ड्राइवर था ना, एक आंध्र प्रदेश का था। हाँ 2 राइडर था ना, हाँ एक आंध्र प्रदेश का था, एपी का। लेडीज ने क्या था? हंड्रेड एंड 9 गेट्स टोटल। फरक्का डैम इज ओवर फाइनली। यार 109 है यार गेट्स। बताओ 109 गेट्स को खोल दिया जाए तो क्या होगा? अरे एक बार हुआ था ना, बहुत सालों में है जो क्या गिर गर्दन घाट से? क्या गिर गर्दन घाट से? इधरिच गेट खोला था, इधरिच। चलो सही है। यार दोपहर के 12:15 हो गया, अभी तक 50% ही रास्ता कवर कर पाए हैं। ऐसे तो आई थिंक शाम के 8 या 9 बज जाएंगे पहुंचने में। एक और टोल, फरक्का रानीगंज हाईवे टोल। क्या मस्त लग रहा है टोल, सारे अच्छे होते हैं। फ्यूल चाहिए, फ्यूल। बहुत मुश्किल से मिला रे पेट्रोल पंप। यार आप भी ले लो, फिर किधर मिले या ना मिला भी आपका भी तो
खत्म हुआ ही होगा। मीटर नहीं आया मतलब नहीं लोगे? भर लो फुल कर लो। 15 लीटर हुआ तो 10 लीटर हुआ 13 लीटर। तो 13 लीटर कौन लीटर? हमारे अभी अभी टंकी में 3 लीटर तो हो ही पक्का। ₹14 दाम कम बाहर है क्या? किधर थोड़ा सा ही तो घटा है, 1 रुपया घटा। है? उधर 1 रुपया घटा है, 114 है, उधर 115। अरे यार मैं तो सोचा आज मेरा फ्यूल ही खत्म हो जाएगा, मेरे को पेट्रोल तो मिल ही नहीं रहा था यार। कंटिन्यू करीब 60 किलोमीटर बाद मेरे को पेट्रोल पंप मिला। उधर फ्यूल फिलअप किए फिर निकल रहे इधर से यार। 263 अभी भी बाकी है जाने को। क्या पता आज पहुंच भी पाएंगे कि नहीं पाएंगे। और ये इधर आधा रास्ता छोड़ दिया और आधा रास्ता छोड़ दिया। लोग जाए तो जाए कैसे? ये देखो गूगल मैप हम लोग को किधर से लेके जा रहा है। ये किधर आ गए ब्रो हम लोग? आपने बहुत सारा खबर सुना है ना, गूगल मैप देख के बहुत लोग मर भी गए। किधर किधर लेके चले गए और रास्ता नहीं है। कोई बर्फ पे जम के मर गया, कोई खो गया, कोई गिर गया पहाड़ियों से। अरे ये तो मार्ट जाने का रास्ता है यार, आप गलत जा रहे हो। हाईवे दिखा रहा है इधर से ही। इधर से दिखा भी नहीं रहा था, आप आए तो फिर से रूट शुरू हुआ इधर। कुछ ज़्यादा ही ऑफ रोडिंग हो रहा है क्या? सही ना? गूगल मैप देखो किधर किधर से लेके जा रहा है यार। सही रूट तो जा भी रहा है ना, मैप पे तो दिखा रहा है कि निकल ही जाएंगे। पीछे है क्या मंडल साहब? पीछे ही है क्या? अरे बहुत दम है हमारे इंजन पे।
ये देखो ऑफ रोडिंग। फुल्ली ऑफ रोडिंग, फुल्ली ऑफ रोड शुरू। टोल टैक्स ले तो ही ना, तो इतना अच्छा तो हो ना करी। बहुत जद्दोजहद के बाद फाइनली सिलीगुड़ी पहुंच ही गए यार।